मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आपको सच में मजा आ जाएगा। नंबर 1, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में हॉर्स के दौड़ने की आवाज असल में उसकी आवाज होती ही नहीं है, वो तो कोकोनट को कुछ इस तरह से पटक कर बनाई जाती है। नंबर 2, आपने माइनक्राफ्ट तो जरूर खेला होगा और इस गेम में ऐसे चलने की आवाज तो जरूर सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं आखिर इस चलने की आवाज को कुछ इस तरह से बनाया जाता है। नंबर 3, मैं आपसे शर्त लगाता हूं कि आपको मूवीज में डायनासोर से ज्यादा उसकी आवाज से डर लगता होगा। वेल, ऐसा इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायंस के दहाड़ने की आवाज, लेपर्ड की आवाज और ऐसे कई जानवरों की आवाज को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर दिया जाता है और एडिटिंग के थ्रू इन आवाजों को और ज्यादा डरावना बना दिया जाता है, तभी इन आवाजों को सुनते ही हमें इतना ज्यादा डर लगता है।